जीके ऑनलाइन हिंदी में रेलवे एसएससी बैंक क्लर्क आईबीपीएस पीओ यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज हम करेंगे रेलवे ग्रुप डी व असिस्टेंट लोको पायलट बैंक आईबीपीएस आदि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सन करंट अफेयर भाग 5। तो शुरू करते हैं। विश्व की 8वीं सबसे ऊंची चोटी माउंट मनासलू पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? अपर्णा कुमार। किस तेल कंपनी ने एचपीसीएल में सरकार की हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है? ओएनजीसी। सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? रजनीकांत मिश्र। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? अश्वनी लोहानी। राज्यसभा के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? देशदीपक वर्मा। किस राज्य ने शिक्षकों द्वारा क्लास में मोबाइल उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? हरियाणा। नेक्स्ट है, पहला खाड़ी देश कौन सा है जिसने विदेशी नागरिकों को स्थायी नागरिकता प्रदान करने को मंजूरी प्रदान की है? कतर। मंत्रिमंडल ने देश भर में कितने विश्व स्तरीय शिक्षण संस्थान खोलने की घोषणा की है? 20। भारत का पहला मैडम तुसाद वैक्स म्यूजियम आम लोगों के लिए कहाँ खोला गया? नई दिल्ली में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा जोहार योजना का शुभारंभ कहाँ किया गया है? झारखंड में। इजराइल द्वारा प्रक्षेपित किए गए पहले पर्यावरण अनुसंधान सैटेलाइट का नाम क्या है? वीनस। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का संयुक्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है? भारत लाल को। हाल ही में भारतीय किस पड़ोसी देश ने महिलाओं के शराब खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया है? श्रीलंका। किस शहर में स्थित तीन मूर्ति चौक का नाम बदलकर तीन मूर्ति हाइफा चौक कर दिया गया है? दिल्ली। किस राज्य में लोगों को पेड़ों के साथ भाई बहन का रिश्ता बनाने की मंजूरी प्रदान की? सिक्किम। किस राज्य ने अनाथ बच्चों को सरकारी नौकरी में 1% आरक्षण देने का निर्णय लिया है? महाराष्ट्र। 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? एन.के. सिंह। किस स्थान पर विश्व की सबसे लंबी जलमग्न सुरंग की खोद की गई है? मैक्सिको। वर्ष 2018 के गणतंत्र दिवस पर किसे प्रसिद्ध भारत पुरस्कार प्रदान किया गया? भारत पुरस्कार प्रदान किया गया कुमारी नाजिया को। धातु खनन पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन सा है? अल सल्वाडोर। नेक्स्ट है, संघाई सहयोग संगठन के 17वें शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? अस्ताना, कजाकिस्तान में। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2017 में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? स्विट्जरलैंड। भारत का तीव्रतम तथा पहला बहु पेटाफ्लैक्स सुपर कंप्यूटर कौन सा है? पर्ट्यूस। किस राज्य ने हाल ही में गैर राजपत्रित नौकरियों के लिए साक्षात्कार समाप्त करने की घोषणा की है? उत्तर प्रदेश। किस खिलाड़ी ने हाल ही में विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2017 में रजत पदक जीता है? पीवी सिंधु। भारत थाईलैंड संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री 2017 कहाँ संपन्न हुआ? बखौल, हिमाचल प्रदेश में। इजराइल का पहला पर्यावरणीय अनुसंधान उपग्रह कौन सा है? वीनस। वैज्ञानिकों द्वारा खोजे गए आकाशगंगाओं के एक बहुत बड़े सुपर क्लस्टर को नाम दिया गया है सरस्वती। सरस्वती सुपर क्लस्टर में शामिल आकाशगंगाओं के कुल कितने क्लस्टर हैं? 43। भारत का सबसे भारी और शक्तिशाली स्वदेशी रॉकेट कौन सा है? GSLV मार्क 3। ओएनजीसी ने हाल ही में भारतीय किस क्षेत्र में 2 करोड़ टन तेल के भंडार की खोज की है? अरब सागर में। किस प्रदेश ने स्कूलों में उपस्थिति दर्ज करते समय यस सर मैडम की जगह जय हिंद बोलने का आदेश दिया है? मध्य प्रदेश। भारतीय बैडमिंटन संघ ने हाल ही में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देने का फैसला किया है? प्रकाश पादुकोण को। केंद्र सरकार ने
जल संकट से निपटने हेतु किस राज्य को 6,000 करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? महाराष्ट्र। किस देश ने विश्व की सबसे तेज बुलेट ट्रेन का शुभारंभ किया है? चीन ने। विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? 21 सितंबर। हाल ही में किस देश ने अमेरिकी सेना ने अमेरिका के पहले आर्मी बसे का उद्घाटन किया है? इजराइल। किस देश ने पिछले कुछ वर्षों में उत्तरी कोरिया से संबंध पूरी तरह से समाप्त कर लिए हैं? बोत्सवाना। आवास और शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने किस शहर में नई मेट्रो रेल नीति जारी की है? नई दिल्ली में। भारत का पहला विश्व धरोहर शहर कौन सा है? अहमदाबाद। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ष 2017 का वर्ड ऑफ द ईयर कौन सा शब्द बना? यूथ क्वेक। YOUTHQUAKE। हाल ही में तीसरा विश्व तेलुगु सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में। 11वां WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ है? अर्जेंटीना में। हाल ही में मिस्टर इंडिया 2017 का खिताब किसने जीता है? जितेश सिंह देव, लखनऊ से। भारतीय धरती से प्रक्षेपित किया गया अब तक का सबसे वजनी उपग्रह कौन सा है? GSAT-19 जो कि 3136 किलोग्राम का है। विश्व का सबसे छोटा एवं सबसे हल्का उपग्रह कौन सा है? कलामसैट। 3D प्रिंटिंग तकनीक द्वारा बनाया गया पहला उपग्रह कौन सा है? कलामसैट। तो कलामसैट विश्व का सबसे छोटा एवं हल्का उपग्रह है जो कि 3D प्रिंटिंग तकनीक द्वारा बनाया गया है। वर्तमान में भारत में कार्यशील नाभिकीय ऊर्जा संयंत्रों की कुल संख्या कितनी है? 22। तो भारत में कुल 22 नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र काम कर रहे हैं। वर्तमान में भारत में नाभिकीय ऊर्जा की कुल स्थापित क्षमता कितनी है? 6,780 मेगावाट। पुणे स्थित फार्म में IVF तकनीक के माध्यम से सरोगेसी द्वारा जन्मे बछड़े का नाम क्या है? विजय। तो विजय पुणे में स्थित फार्म में IVF तकनीक के माध्यम से सरोगेसी द्वारा पैदा किया गया बछड़ा है। GK ऑनलाइन हिंदी में रेलवे, SSC, बैंक क्लर्क, IBPS PO देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। अगले भाग के लिए जुड़े रहिए हमारे YouTube चैनल GK ऑनलाइन हिंदी में।